तो क्या हाल चाल भाई लोग, काफ़ी दिनों के बाद तुम्हारा भाई आ चुका है एक और न्यू वीडियो लेके। तो आज मैं करने वाला हूँ एक गाड़ी को अनलॉक, जो कि मुझे बहुत ही पसंद थी। वो गाड़ी को मैं लेने ही वाला था। तो ये देख लो, आज फाइनली वो गाड़ी हम लोग लेने वाले। वो गाड़ी का नाम है आर रॉकेट, जो कि फ़ाइट के लिए बहुत ही तगड़ी गाड़ी है। तो इस गाड़ी को हम लोग फटाफट बाय कर लेते हैं। ये देख लो, मैं दिखा देता हूँ पहले कि ये लो भाई लोग, ये रही वो गाड़ी जो कि बहुत ही तगड़ी लुक वाली है। तो ये देख लो, इसको हम लोग फाइनली अभी बाइक कर लेते हैं। तो ये लो, बाइक कर लिए गाड़ी को। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताना, और चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।